दोस्तों, भारत के ईस्टर्न कोस्ट की तुलना में वेस्टर्न कोस्ट पोर्ट्स के लिए ज्यादा सूटेबल है। क्यों? इसका पहला रीजन है कि इंडिया के ईस्टर्न कोस्ट पर साइक्लोन्स और सुनामी कंपैरेटिवली ज्यादा आते हैं, जिससे ये पोर्ट डेवलपमेंट के लिए कम फेवरेबल है। इसका दूसरा रीजन है कि वेस्टर्न कोस्ट सबमर्ज कोस्ट होने की वजह से यहाँ पर वाटर की डेप्थ ज्यादा और सी कोस्ट की विड्थ कम है। यहाँ कई सारी ईस्चुरीज मौजूद है जो पोर्ट डेवलपमेंट के लिए एक परफेक्ट कंडीशन है। वहीं दूसरी ओर ईस्टर्न कोस्ट एक इमरजेंट कोस्ट होने की वजह से अधिक चौड़ा है और यहाँ पर वाटर डेप्थ कम है। यहाँ पे कई सारे रिवर डेल्टा मौजूद है जो पोर्ट डेवलपमेंट के लिए फेवरेबल कंडीशन नहीं है। इसका तीसरा रीजन है कि वेस्टर्न कोस्ट की स्ट्रेटेजिक लोकेशन जो अरेबियन सी और पर्शियन गल्फ जैसे इंटरनेशनल शिपिंग रूट्स के पास में है। इसी वजह से वेस्टर्न कोस्ट पोर्ट डेवलपमेंट के लिए ज्यादा फेवरेबल है।